क्या आपने कभी सोचा हमें हिचकियाँ क्यों आती है? बचपन में हमें लगता था हमें कोई याद कर रहा है, इसलिए हमें हिचकियाँ आती है, लेकिन सच्चाई तो कुछ और ही है। देखो, हमारी छाती और हमारे पेट के बीच में एक मसल्स होती है जिसे डायफ्राम कहते हैं। जब आप जल्दी में हबर हबर खाना खाते हैं तो इस वजह से यह मसल्स फूलता और सिकुड़ता है, जिससे हमारे फेफड़े तेजी से अंदर हवा खींचते हैं और हमारे गले का वोकल कार्ड इसे रोकने के लिए अचानक बंद हो जाता है, जिससे हमारे अंदर से आवाज निकलती है।